Good morning everyone. In today's video, we are going to discuss one word for many. This topic has been taken from class 8. This is the study material provided to us by the state and this has come on date 1, that is yesterday. So let's start the video. One word for many. First is objects having life, animate. A word opposite in meaning, antonym. The art of beautiful writing, calligraphy. A place where you can buy drinks and simple meals, cafe. Representative of a government with full authority, ambassador. A list of things to be discussed at meeting, agenda. A bunch of flowers, bouquet. An assembly of listeners, audience. A list of names of books, catalog. One who believes everybody, credulous. Government by the officials, bureaucracy. The science that deals with life, biology. Something that can be heard, audible. Medicine to counteract the effect of poison, antidote. A period of 100 years is called century. A person who lives in a foreign country, alien or alien. A piece of machinery used for mathematical calculations, calculator. A carriage for the sick and the wounded, ambulance. A girl who is about to be married, bride. Te jede boy di marriage hon wali hundi hai, that is bridegroom. Jo rab de vich vishwas karda hai, one who does believe in God, that is known as theist. But here it is given that one who does not believe in God is a theist. A lag janda hai agge. Next hai, all types of birds that can be seen in this. जिथे सारे birds हुंदे है उनु की कहंदे है aviary. Asylum जिथे पागल हुंदे है सारे. Ambulance जेडी sick people नु लेके जांदी है. Calculator जिथे आपा calculations करदे है. Then 22nd है my experiments with truth. लिखी सी है महात्मा गांधी ने अपने बारे. ते जदों कोई person अपने बारे आपदी स्वै जीवनी लिखदा है, that is known as autobiography. Then 23rd, be careful in handling those things या those articles of glass as they are brittle. Brittle मतलब जो जल्दी ही टूट जांदा है, उनु ध्यान नाल चुको. Dumb हुंदा है, जिनु पता ना लगे, थोड़ा दिमाग घट होवे. Antidote हुंदा है, कि poison नु counteract करन ली, poison नु दे असर नु खत्म करन ली, जो दवाई दिती जांदी है, that is known as antidote. एन एमेट्योर की हुंदा है कि जो कोई काम परसन करदा है अपनी खुशी लई शौक लई ओ काम हुंदा है एमेट्योर. नेक्स्ट इज ऑल्दो ही हैज अटेन्ड द एज ऑफ 40 ही इज स्टिल मतलब चाहे वो 40 साल दा हो गया है वो की है बैचलर है बैकबाइट है एडोलिसेंट है ब्राइड ग्रूम है. अगे उन्होंने दिता है बिकॉज ही हैज नॉट बीन एबल टू सिलेक्ट अ गर्ल ऑफ हिज चॉइस सो फार कि हुन तक वो गर्ल नहीं सिलेक्ट कर पाया आपकी चॉइस की. तो पता लग रहा है कि वह कवार है. कवारे की इंग्लिश होंगी है बैचलर. बैक बाइट हुंदा है किसी के पिट पिछे कोई चुगली करनी. एडोलिसेंट हुंदा है जिमें थोड़ी सारे की एज है टीन एज बोलते जिन्हू कुमार अवस्था. ब्राइड ग्रूम जेड़ा बंदा जेड़ा बॉय व्याहन वाला होवे व्याह हो रहा होवे जिहदा लाड़ा जिन्हू कहंदे आ दैट इज ब्राइड ग्रूम. Then 25th है, the applicant was asked to produce and dash that he was an Indian citizen. Affidavit, a stamp, देन ली क्या गया ए दिखाने ली कि वो इंडिया का सिटीजन है. एंटोनियम या एंटोनियम जिन्हों बोलते हैं दैट इज ओपोजिट. एम्बिग्यूस हुंदा जदों कोई चीज क्लीयर ना होवे. एग्रेवेट हुंदा किसी चीज नू वधा के दसना. ठीक है. सो दिस वॉज ऑल अबाउट वन वर्ड फॉर मैनी एंड इन दिस वीडियो और इन द स्टफ we are given the determiners also. So let's do the determiners. First is dash team won the match. Our team. I don't see dash jithe bhi sentence de vich not
या क्वेश्चन फॉर्म आवे ते आपां नूं ऑप्शन दे विच एनी दिता होवे तां आंसर एनी ही हुंदा है। सो इत्थे आऊगा आई डोंट सी एनी सेंस इन गोइंग देयर नाउ। देन थर्ड है माई ग्रैंड मदर वॉज डैश ओल्ड लेडी। देखो ओल्ड अ आ ए साउंड जिथे आवे वाउल्स हुंदे आ इहे, इहनां ते एन आर्टिकल लगदा है। उदू बाद इत्थे देखो ऑप्शन सिर्फ इक्को ही है जिथे एन है। देन तुसी लिखोगे माई पेरेंट्स लेफ्ट मी विद हर। नेक्स्ट है इंडिया इज डैश ग्रेट कंट्री अ ग्रेट कंट्री। आर क्लास टीचर ऑर्गेनाइज हर बर्थडे पार्टी। ओनली डैश गर्ल्स वर प्रेजेंट। ओनली अ फ्यू गर्ल्स नू गिन सकते हैं, अ फ्यू तां लग्या, फ्यू इस करके नहीं लग्या क्योंकि जो ए नहीं लग्या हुंदा ना कल्ला फ्यू हुंदा है, मतलब वो नामात्र ही हुंदा है, ते हो ही नहीं सकता कि गईयां ही ना होन। मच नहीं लग सकता, क्यों नहीं लग सकता क्योंकि काउंटेबल नहीं हुंदा, मच अनकाउंटेबल लई यूज करदे हैं। ते लास्ट वाला मैनी लग सकता सी पर ओनली मैनी नहीं हुंदा, ठीक है। अच्छा दूजी ऑप्शन एक होर चीज है ओनली, या तो इतने ओनली ना हुंदा फिर मैनी गर्ल्स तुसी ला सकदे सी, फिर क्लास टीचर दे नाल हिज भी हो सकता सी हर भी हो सकता सी, पर इत्थे इक्को ही ऑप्शन करैक्ट है दैट इज ए। देन सिक्स देखो आई हैव डैश फ्रेंड हु लुक्स एज स्टूपिड एज एन आउल। मेरा एक दोस्त है जो उल्लू वर्गा है, मतलब दिखदा होवे जिवें स्टूपिड होवे, आउल वर्गा होवे। सेवन देखो शी आस्क्ड हिम टू लीव डैश प्लेस बट ही डिड नॉट लिसन टू डैश अपील। देखो शी दे लई हर आऊगा, ए ऑब्वियस है सेकंड वाले दे विच। ते ऑप्शन च देखो सारिया दे सिर्फ इक्को ही है जिते हर है दैट इज डी। देन देखो एट्थ शी वॉज ड्रेस्ड इन डैश आई कैचिंग अटायर। आई अ आ ए दी आवाज है, वाउल है, इत्थे एन लगूगा। लेट्स सी द ऑप्शंस। देखो एन, ठीक है। देन नाइन्थ पंडित जवाहरलाल नेहरू वॉज द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। आई हैव डैश मनी टू हेल्प यू, बहुत थोड़ी नाम मात्र मनी, ठीक है। ईदर नीदर नहीं आ सकता, मैनी भी नहीं आना इत्थे, आंसर है लिटिल। देन चंडीगढ़ इज डैश कैपिटल ऑफ पंजाब, द कैपिटल ऑफ पंजाब, इट इज माई फेवरेट सिटी। देन ट्वेल्थ देखो जिथे भी ई एस टी आ जाए बेस्ट आ जाए लॉन्गेस्ट हो गया थर्ड फॉर्म होगी उत्ते द ही लगना। थर्टींथ इज दिस हर अम्बरेला। देखो हिम नहीं हो सकता सी, हिज हुंदा तां हिज भी आ सकता सी। देन अर्थ ते सन दोने प्रॉपर नाउंस है, द द लगना है 14th दे विच। 15 देखो कि मैं बहुत सारे बच्चे देखे पार्क दे विच, चिल्ड्रन तो पता लग रहा सानू ज्यादा बच्चे है तां मैं नहीं लगाया। देन 16th राम ओपन, राम ने की ओपन किया आप दा बैग एंड स्प्रेड आउट द आर्टिकल्स। अगर इतने अ हुंदा तो अ भी लग सकता सी। इन माई लास्ट समर वेकेशन आई वेंट टू अ हिस्टोरिकल प्लेस, इट वॉज अ ब्यूटिफुल प्लेस। देन आई हैव विजिटेड द सिटी मैनी टाइम्स, मैं बहुत बारी उत्थे गया। ही वॉज एज मच अ स्ट्रेंजर टू द स्टार्स एज मच वर हिज कस्टमर्स। देखो हिज आना है क्योंकि ही लग गया हुआ है, ठीक है, इस करके इहदा आंसर है सी। देन देखो पीजेंट स्पोक एंग्रीली टू हिज वाइफ। मिस्टर शर्मा वेंट टू द बाजार एंड बॉट सम हनी। बाकी सारी ऑप्शंस है जिहड़ी काउंटेबल है पर हनी आपां काउंट नहीं कर सकते इस करके सम लग गया। 22nd देखो डैश मैन इज माई नेबर, दिस ऑप्शन दिस ही करेक्ट है, बाकी कोई करेक्ट नहीं है। 23rd हर बर्थडे फॉल्स इन अक्टूबर। देन 24th ईच पार्टिसिपेंट वॉज गिवन अ सर्टिफिकेट, मतलब इंडिविजुअली सबनों सर्टिफिकेट मिले है तां करके ईच लग गया। अगे शुगर आप काउंट नहीं कर सकते इस करके लैस लगावांगे, ही टेक्स लैस शुगर इन हिज टी। डैश बुक इज दिस, हूज बुक इज दिस, किस दी बुक है ये। 27 डैश रोड लीड्स टू मोगा, मतलब केड़ी सड़क मोगा ते लेके जांदी है, विच लगूगा इंग्लिश ओदी विच होगी। यू कैन पिक डैश बुक, मतलब कोई भी बुक ले सकते हो या कोई भी बुक नहीं ले सकते, ए इत्थे नहीं आंदा इस करके आप सिर्फ ईदर लगाया। नेक्स्ट ते आना रजे डैश मैन हैज सम गुड क्वालिटीज। देखो बेटे एदा आंसर है एवरी, एवरी मैन हैज सम गुड क्वालिटीज।
देन है ये एवरी क्यों यूज हुंदा वैसे बेटे एज अ होल हरेक नू जो क्या जांदा है देन 30th देखो शी लाइक्स डैश वे शी लिव्स शी लाइक्स द वे शी लिव्स देन 31st ऑल डैश द विलेज ऑल द विलेजर्स अप्रोच हर वेन एवर दी हैड अ प्रॉब्लम सारे विलेजर्स उन्हां कोल आंदे जदों उन्हां नू कोई प्रॉब्लम हुंदी है सो ए सी बेटा थोड़े डिटरमिनर्स इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डू द मटीरियल प्रोवाइडेड टू अस डेटेड टूडे दैट इज 2 इन दैट वीडियो वी विल डू द एरर्स सो आई होप दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू एंड आई रिक्वेस्ट यू टू प्लीज सब्सक्राइब द चैनल सो दैट यू कैन गेट द नोटिफिकेशंस ऑफ द अदर वीडियोज एंड दिस इज एन एंडेवर डन फॉर यू स्टूडेंट्स टू स्कोर बेस्ट इन योर टर्म 1 थैंक यू सो मच एवरीवन